What is up, everyone? This is me, Mukesh Yoga, from Mukesh.net, and we are back with another one. New life के आखिरी दो track पर हम आ चुके हैं. अब checkout कर रहे हैं No Loss. And ये bro, King ने ये 3 साल पहले ये tracks लिखे हैं. मतलब ये tracks सोचे होंगे. अभी जब बनाए इन tracks को तो नए sound के साथ बनाया, नए features के साथ बनाया. बट उसका जो पार्ट है उसने 3 साल पहले सोच के रख दिया था कि ये गाने निकलने वाले हैं इस एल्बम से. एंड भाई बहुत ही खूबसूरत तरीके से बुना है इस एल्बम को. मुझे ये एल्बम टॉप नॉच लगा है. गाइज लेट मी नो द कमेंट सेक्शन बिलो कि आपको ये एल्बम कैसा लगा. बट राइट नाउ वी आर गोइंग टू चेक आउट नो लॉस ब्रो. नो लॉस ओनली डब्ल्यू इन द चैट ब्रो. लेट्स गो. ब्रो द साउंड, ब्रो द साउंड. Beautiful sound, bro. जो तूने मुझे प्यार न करा कोई नहीं, तेरा नया यार भी बना कोई नहीं, अकेला था अकेला. एंड ऑल्सो आई रिमेम्बर कि नो लॉस करके एक गाना निकल चुका था 3 साल पहले. सो आई डोंट नो कि इसको अलग तरीके से एकदम रिफ्रेश बनाया गया है. लेकिन 3 साल पहले मैं आई रिमेम्बर कि तुम साथ रहना और नो लॉस, ये दो ट्रैक आए थे न्यू लाइफ एल्बम की तरफ से. दो ट्रैक निकले थे. बट आई डोंट नो कि इसका इंस्ट्रूमेंटल जो है वो ओरिजिनल ट्रैक से चेंज है कि नहीं, मिक्सिंग चेंज है कि नहीं, लिरिक्स चेंज है कि नहीं. गाइज लेट मी द कॉन्वर्सेशन बिलो. अगर आपने पुराना वाला सुना है और ये वाला सुन रहे हो तो क्या चेंजेस है. ठीक, क्योंकि इस एल्बम में प्रोडक्शन लेवल करण कंचन भाई, करण कंचन में देख रहा हूँ जहां पे भी ड्रम पैटर्न हैवी यूज हुए है वहां पे करण कंचन का नाम है ब्रो. तेरा नया यार भी बना कोई नहीं, अकेला था अकेला रहा कोई नहीं, आज जो मैं स्टार बना. मैं लंदा रंदा आशिका दे नाड़ पंगा, ते तो ज्यादा दुश्मन आदा साथ चंगा, ते तो ज्यादा मेरे नाड़. ओ माय गॉड, तेरे साथ से अच्छा दुश्मनों का साथ ब्रो. किंग ब्रो रिलैक्स, ब्रो रिलैक्स, वी हियर विद यू ब्रो, कीप योर हेड अप. जो मैं स्टार बना. मैं लंदा रंदा आशिका दे नाड़ पंगा, ते तो ज्यादा दुश्मन आदा साथ चंगा, ते तो ज्यादा मेरे नाड़ लॉयल रवे. मैं डेविला दे नाड़ बैठे करा धंधा, दिल में जहर भरा मुंह पे मेहरबानी क्यों, जो है तू नहीं वही बन के दिखानी क्यों. इतनी जल्दी जाना ताली भी नहीं बजी, जितनी जल्दी चार चिल्लर बजे बिक गई जवानी हूँ मेरे. ओ माय गॉड ब्रो, ओ माय गॉड. इतनी जल्दी तो चार ताली भी नहीं बजी, जितनी जल्दी है तू नहीं वही बन के दिखानी क्यों. इतनी जल्दी जाना ताली भी नहीं बजी, जितनी जल्दी चार चिल्लर बजे बिक गई जवानी हूँ मेरे. Ooh. फासले भी जमाने से कम नहीं है, और तू भी कह गई मुझे बोलने का ढंग नहीं है. है कसूर मेरा आज भी मैं झुका नहीं है, होती सेल्फ रिस्पेक्ट जाना ये घमंड नहीं. जो तूने मुझे प्यार ना करा कोई ना. बहुत जरूरी है भाई, सेल्फ रिस्पेक्ट होना बहुत जरूरी है. आपके ऊपर से लोग यू नो चढ़ के चल के चले जाते हैं और आप कुछ नहीं करते हो, आप फिर भी उनके पास लौट के जाते हो, फिर भी उनको इम्पोर्टेंस देते हो. खुद के लिए, खुद के सेल्फ रिस्पेक्ट, ये घमंड की बात नहीं है. खुद की इज्जत करना सीख जाओ भाई, खुद की इज्जत करना सीख जाओ. बिकॉज सेल्फ रिस्पेक्ट होना बहुत ज़रूरी है ब्रो, बहुत ज़रूरी है. आपके साथ कोई अगर बात नहीं कर रहा या इग्नोर कर रहा है, आपको भाव नहीं दे रहा है, आपको बुरा ट्रीटमेंट आपके साथ कर रहा है, एफ देम ब्रो, एफ देम. ओके. फासले भी जमाने से कम नहीं है, और तू भी कह गई मुझे बोलने का ढंग नहीं है. है कसूर मेरा आज भी मैं झुका नहीं है, होती सेल्फ रिस्पेक्ट जाना ये घमंड नहीं. जो तूने मुझे प्यार ना करा कोई नहीं, तेरा नया यार भी बना कोई नहीं, अकेला था अकेला रहा कोई नहीं, आज जो मैं स्टार बना. मैं लंदा रंदा आशिका दे नाड़ पंगा, ते तो ज्यादा दुश्मन आदा साथ चंगा, ते तो ज्यादा मेरे नाड़ लॉयल रवे. मैं डेविला दे नाड़ बैठे करा धंधा, मैं दिल देखू तुम क्यों लंबी कार देखो मुंह उठा के. ब्रो ब्यूटीफुल, वेरी सिंपल 808s, बहुत ही हैवी 808s है, लेकिन आई लाइक द 808s. बहुत सिंपल स्नेयर है ब्रो, इट्स जस्ट ब्यूटीफुल ब्रो, ब्यूटीफुल. लॉयल रवे, मैं डेविला दे नाड़ बैठे करा धंधा,
मैं दिल देखूं तुम क्यों लंबी कार देखो, मुंह उठा के जरा गलियों के बाहर देखो, तुम गलत नहीं तो फिर एक बात कहो, कामयाबी से पहले क्यों काबिलों की हार देखो, जो दिखे मुझे दुख के वक्त नहीं, अब बोले मुझे जताता क्यों हक नहीं, वो एक एक बंदा धोखेबाज, मुझे आज भी यकीन मुझे किसी पे भी शक नहीं, मैंने बातें रखी थी बिना कुछ कहते हुए जिन लोगों की, करियर कब के हो गए खत्म राजा, फिकर करता नहीं ऐसे लोगों की, आज भी ऐसे बंदे भार ना मिले, दुआ करो हम भाई चार ना मिले, तोड़ने चले थे परिवार उनकी छाती भर दी पीतल से, कोई ऐसा अखबार ना मिले। Oh my God, bro, that was tough, bro. That line was tough. दुआ करो हम भाई चार ना मिले, तोड़ने चले थे परिवार उनकी छाती भर दी पीतल से, कोई ऐसा अखबार ना मिले। लंदा रंदा आशिका दे नाड़ पंगा, ते तो ज्यादा दुश्मन दा साथ चंगा, ते तो ज्यादा मेरे नाड़ लॉयल रवे, मैं डेविला दे नाड़ बैठे करा धंधा, असली मर्द नी जो चढ़ता हो कंधों पे, असली नजरे ना मिले ऐसे अंधों पे, मेरे लफ्जों की कीमत बहुत, राजा लिखे जस बात आज भी लिखता नहीं बंदों पे, I'm a fucking rock star and I don't need to prove, कितने ही मैंने हिट दिए देश करा ग्रूव, लो आ गई है न्यू लाइफ एल्बम टाइट नंबर वन ऑन द चार्ट्स, ये भी होगी ब्रेकिंग न्यूज। ब्रो उसको पता नहीं, आई डोंट नो कि ये वर्स उस वक्त लिखा था या फिर अभी नया ऐड किया है, बट अगर ये पुराना वाला वर्स है देन दिस ओल्ड किंग हैव नो आइडिया कि उसकी लाइफ कितनी चेंज हो गई होगी अभी तक। ओ माय गॉड दिस सो इंटरेस्टिंग कि ये डेफिनेटली ये ओल्ड किंग है, ये जो स्टाइल है रैपिंग का, ये दिस इज ओल्ड किंग, क्योंकि नया किंग तो भाई अब इम्प्रूव हो चुका है और ज़्यादा इवॉल्व हो चुका है और ज़्यादा नए टॉपिक्स पर बात करता है और ज़्यादा यू नो मैच्योर हो चुका है और ज़्यादा दुनिया देख चुका है। सो बट ओल्ड किंग हिट्स डिफरेंट ब्रो, ओल्ड किंग हिट्स डिफरेंट ब्रो, जस्ट लिसन टू हिम ब्रो। I'm a fucking rock star and I don't need to prove, कितने ही मैंने हिट दिए देश करा ग्रूव, लो आ गई है न्यू लाइफ एल्बम टाइट नंबर वन ऑन द चार्ट्स, ये भी होगी ब्रेकिंग न्यूज। वो गुस्सा, वो पैशन, ओ ब्यूटिफुल ब्यूटिफुल ब्रो, वोकल्स अगेन ब्रो, अगेन शाउट आउट टू द एडिटर ब्रो, बहुत ही खूबसूरत म्यूजिक प्रोडक्शन, शाउट आउट टू द प्रोड्यूसर, बहुत ही खूबसूरत म्यूजिक प्रोडक्शन। आई लाइक कि वो लोग आउट्रो छोड़ रहे हैं, आई लाइक दैट, क्योंकि ट्रांजिशन करते वक्त आपको ईजी होता है कि ओके आई हर्ड दिस ट्रैक, अब मैं प्रिपेयर हो जाता हूँ दूसरे ट्रैक के लिए। जो आउट्रो है वो इंस्ट्रूमेंटल छोड़ते हैं ताकि आपको थोड़ा सा ब्रीद करने का टाइम मिल जाए, ताकि आप जब दूसरे ट्रैक पर जंप करें तो आप प्रिपेयर रहे एक दूसरे स्टाइल, एक दूसरे एनवायरनमेंट के लिए। सो आई लाइक दैट कि आउट्रो में छोड़ रहे हैं। आई लव दिस वोकल्स, द कोड प्रोग्रेशन ब्यूटिफुल, बट किंग ब्रो, ये जैसा कि मैंने बोला कि दिस वॉज मोर ओल्ड किंग जो हमने यहाँ पे सुना। अगेन मुझे नहीं पता कि वर्स ऐड किया गया है, उसी सेम एनर्जी को वापस लेकर आया है इसमें, बट एक चीज़ है कि जब जो ओल्ड किंग है अब तो वो बहुत कुछ अचीव कर दिया है, पिछले 3 साल में उसने बहुत कुछ अचीव कर दिया है, बहुत कुछ। ये जो किंग है इसके अंदर आपको वो हंगर दिखता है, वो पैशन दिखता है, वो एंगर भी दिखता है, जो लोग उसको छोड़ के चले गए, जो लोग उसको यू नो उसके ऊपर बिलीव नहीं किए, उसके टैलेंट के ऊपर बिलीव नहीं किए, नाउ दे ऑल बैक एंड नाउ दे से कि ओ किंग ब्रो व्हाट हैपेंड ब्रो, आई एम नॉट योर ब्रो, आई एम नॉट योर होमी ब्रो, यू नीड रिलैक्स। और लेकिन मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि अभी किंग के पास वो पैशन नहीं है, वो हंगर नहीं है, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन जब आपको चीज़ें मिल जाती है,
आफ्टर यू डूइंग ऑल द मेहनत, जब आपको चीज़ें मिल जाती है तो वो सेम हंगर आपके पास नहीं रहती, आपके पास एक नए तरीके की हंगर आती रहती है कि आई वॉन्ट टू ग्रो, अब मैं नंबर वन तक पहुंच गया हूँ, आई वॉन्ट टू रिमेन हियर ब्रो, आई वॉन्ट टू स्टे हियर, आई वॉन्ट टू कीप दिस नंबर वन टैग विथ मी, तो उसके लिए आप मेहनत करते रहते हो. सो नए तरीके का हंगर आ जाता है. बट दिस इज ओल्ड किंग ब्रो, ये ओल्ड किंग वाइब मुझे बहुत पसंद है. सो ब्रो ही वॉज स्नैपिंग. नो लॉस, न्यू लाइफ, किंग. गाइस लेट मी द कॉन्वर्सेशन बिलो कि आपको ये ट्रैक कैसा लगा, एंड सब्सक्राइब टू आवर चैनल. आई विल पोस्ट रेगुलर कंटेंट इन नेक्स्ट वीडियो. अंटिल देन.